मेरी जिंदगी में कुछ लोग कमाए हैं मैंने, जो हर हाल में मेरा साथ देते हैं। उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि बदले में मैं उनके लिए क्या कर रहा हूं। वो बस साथ रहते हैं। इसलिए जब कभी मैं हार जाता हूं या जहां चाहता हूं वहां पहुंच नहीं पाता हूं तो मैं उदास नहीं होता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं कुछ लोग हैं मेरी जिंदगी में जो तब भी मेरे साथ रहेंगे जब मेरे पास कुछ नहीं होगा। इसलिए मैं शुक्रिया कहना चाहता हूं। शुक्रिया मेरे साथ रहने के लिए।